सुबह के 3 बज चुके हैं और हमारे टकलू भैया टोपी लगा के जा रहे हैं कहाँ, चाय पीने, क्योंकि उनकी खांसी बंद नहीं हो रही है। तो मुझे लगा शायद चाय पीने से कुछ ना कुछ हो जाए, नहीं तो मैं सो जाता। कल ब्लॉग नहीं बना पाया क्योंकि मेरी नींद ख़राब हो गई किसी कारण की वजह से। तो यही है, हो गया, लेकिन हो गया। अभी अब रात का नींद बिगड़ेगा मेरा, मालूम नहीं क्यों गेट भी नहीं खुल रहा। भैया थोड़ा सा इसमें ताकत लगाओ। तो दोस्तों आज का नया ब्लॉग अपन यहीं से शुरू करेंगे 3 बजे। तो स्वागत है आपका। और हमारी गाड़ी चालू हो गई। मैं और भैया जा रहे हैं 3 बजे चाय पीने। इनकी खांसी ठीक हो जाए इसलिए मैं सोते हुए उठा, क्योंकि ये बहुत खास रहते तो मेरा डिस्टर्ब हो रहा था, समझ रहे हो। तो मैं डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए मुझे, 0%। किसका रास्ता देखे ऐ दिल ऐ सौदाई, मिला दूर मुसाफिर। क्या मेरी चाय भी पी लोगे? लाओ दो, फिर मेडिकल चलते हैं आपको लेने के लिए। बंद नहीं होगा, खुला होगा। तो दोस्तों इधर आए हैं हॉस्पिटल। भैया को थोड़ी सी खांसी वासी का दिला दे, सुबह का 3 बज रहा है। जल्दी से इनका दवाई होए, शायद मिल जाए। मेडिकल खुला ही होगा, और बात करते हैं। तो भैया आए हैं इधर इस हॉस्पिटल में 2019 में मार्च में ही, यही 23-24 तारीख मुझे याद है, मैं यहाँ हॉस्पिटलाइज हुआ था। मेरे को ब्रेन फीवर हो गया था। हाँ तब आप थे ना। हाँ तो ब्रेन फीवर हो गया था, मैं आईसीयू में भर्ती था इधर। हाँ बोमना हल्ली में रहते थे। तो फाइनली दोस्तों ये हमारा ड्रॉप सिरप मिल गया है। और ये देखिए लोग 4 बजे भी घूम रहे हैं आराम से, इधर 3 बजे आराम से घूम रहे हैं। लग ही नहीं रहा कि रात है, ऐसा लग रहा है शाम को 7 बज गए। तो दोस्तों जिस अस्पताल में अभी हम भैया की ये दवाई लेके आए, तो मैंने बताया ना मेरे को ब्रेन फीवर हो गया था, तो मैं पागल जैसा हो गया था, ठीक है। तो डॉक्टर को मैं मुक्का हाथ पैर सब मार दिया था और बेहोश हो गया। तो एक मेरा दोस्त था धनंजय, मतलब 1 महीना पहले मिला था। तो उसने बहुत सारी फीस जमा करके, क्या बोलते हैं, बहुत सारी फीस जमा करके मेरा इलाज करवाया। फिर मेरे गांव से पैसा आया, मैं अकेला लेटा रहा उधर, ठीक है। कपड़े वपड़े सब फट गए थे मेरे, डॉक्टर ने फाड़ दिया, फिर नए कपड़े भी लेने पड़े थे। तो वो चीज़ें जब याद आती हैं पुरानी, तो अच्छा लगता है कि वो धनंजय मेरा स्कूल का मतलब कि साथ में पढ़ाई किया। और कॉन्सिडेंटली वो धनंजय नाम का लड़का भैया का स्कूल में पढ़ता था। वो एमपी से ही था और भैया के गांव का ही था। सोचो तो क्या कॉन्सिडेंट है, जब ये दोनों आपस में मिले तो पता चला कि ये दोनों एक ही जगह से हैं। तो अच्छा लगता। क्या सोच रहे हो? 5 ml लेना है। देखो शायद खांसी बंद होती है तो ठीक है। ऐसा क्या खा लिए कि खांसी आ गई? हर हर महादेव। तुम भी लो। मैं क्यों लूँ, मुझे जब खांसी नहीं आ रही तो। बढ़िया जो भी है तो नहीं आएगी, और नींद अच्छी आएगी। नींद आएगी उससे? कोरेक्स थोड़ी है। और कोरेक्स भी ना लोग पूरा ही पी जाते हैं, नशा की तरह। वहीं से खाना भी खा लेंगे, क्या कहते हैं ना, विष्णु पार्क में खाना खा लेंगे। तो दोस्तों ये दोपहर हो चुकी है, ठीक है। अब 4 बजे सोएंगे, थोड़ी लेट ही उठेंगे। तो लेट उठे थे, अभी मैं और भैया जा रहे हैं, चाय वाय पियेंगे आराम से। जो भी है देखते हैं। राहुल को बुलाओगे? राहुल शिवा को? क्या भैया चला जाए दोपहर खाना खाने? हैं चलें? पक्का? वहाँ से कुछ ले लेते हैं, शाम को लेंगे, शाम को लेंगे। वो दुकान ठगती है। कौन सी दुकान? टॉप एंड टाउन ना। वो ठगता है, हर चीज़ महंगा देता है डबल। इससे अच्छा जिप्टो से ऑर्डर कर लेंगे। जिप्टो? हाँ, और अपने पास वाली दुकान बंद है ना, अपन को वहाँ से ग्रोसरी शॉप से लेना पड़ेगा। वो लोग ठगते नहीं हैं, ये बहुत ठगते हैं। ठीक है चलो अपन खाना खा के आते हैं, विष्णु पार्क में चलेंगे। ये पूरा साउथ मील है ना।
आपके लिए बड़ा वाला ले दिया हूँ। ये पूड़ी ले लो तुम। आपके लिए बड़ा वाला भी छोटा लगेगा, है ना? हाँ, पूड़ी तुम ले लो और कुछ ले लो। पूरी नहीं खाऊंगा। क्यों भैया, जीवन में और कुछ करना है? डिनर विनर बनाना है कि नहीं? अब हाँ, अब आ गए हो तो मुझे थोड़ा फ़ायदा लेने दो, मैं टेंशन फ्री रहूं। कम से कम डिनर बनाओ। देखो देखो, आप 8-9 महीना हो गए आपका बंक मारते हुए। अब तो आपके खाने हाथों का खाना मिले कम से कम, फिर चले जाओगे, फिर अलग रहोगे, है कि नहीं? है कि नहीं? तो प्लीज़ आप इतना तो करें ही। सो गाइस, हमारे राहुल भैया आए हैं, इनको करनी है शॉपिंग जूडियो में। हम तो व्यस्त हैं मास्टर, हम तो व्यस्त हैं। अब क्या चाबी ताला खोलने का मैं ब्लॉग बनवाऊं? क्या लोगे वैसे? तो दोस्तों, अभी लैपटॉप लेके एक मीटिंग अटेंड करूंगा। काम धंधा सारी चीज़ें ये भी देखनी है ना? उसके बाद अंकित भैया और राहुल ये दोनों गए हैं जूडियो कुछ कपड़ा ख़रीदने के लिए, और मैं थोड़ी देर घूमने निकलूँगा, वॉक करते हुए कहीं ना कहीं पहुंच जाऊंगा आराम से। सो गाइस, अभी मीटिंग ख़त्म करके मैं निकल चुका हूँ। कहाँ के लिए? थोड़ा सा वॉक करूँगा 15-20 मिनट, है ना? थोड़ा पसीना निकलेगा तो मज़ा आएगा। पास ही में जाता हूँ, आस-पास घूम लूँगा मज़े से। कोई है नहीं, उनको भैया मेरे चले गए जूडियो, मैं भी जाता, लेकिन जा इसलिए नहीं पाया क्योंकि कारण ये था कि मेरी मीटिंग थी। सो गाइस, ये देखिए, मस्त घूम भाग के मैं आया हूँ अभी एक जगह से। पैदल पूरा एरिया मडी वाला घूम डाला मैं अपने घर के पीछे, वो भी 2.5 किलोमीटर दूर। तो मज़ा आ गया घूम भाग के। अभी जाऊँगा रूम, पसीने पसीने हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, ये लोग 4000 का शॉपिंग वॉपिंग करके बढ़िया ये झोला में भर के ले आए। वाह, कपड़ा, शर्ट, पैंट, परफ्यूम, नाइट आउट परफ्यूम लगा के इसमें आदमी को, ये जैसे ही परफ्यूम लगाओगे बाहर निकलना पड़ेगा रात में। मजबूरी है, इसीलिए तो मैं नहीं लगा रहा हूँ। कुत्ता सलामी दे रहा है। किसको सलामी दे रहा है ये? ऐसे ही थोड़ी कुत्ता बोलता है। लेकिन ब्लॉग बनने लगे वो भी डर गया। वही है, डर गया होगा, जिसकी गाड़ी में खतरनाक काम कर रहा है। तो रोटी सब्जी खाने का प्लान है भैया। यहाँ एक बार खा लोगे तो दोबारा। मैं खाया हूँ। अच्छा, घर में बनाओ, घर में खाओ, जो कुछ भी है, सब कुछ बढ़िया है। सो गाइस, ये सब्जी है हमारे पास, चना आलू भुजिया आलू की। चलिए देखते हैं, खाना खा के मज़े लेते हैं। आपका नहीं आया क्या? आपका भी सेम है ना? यही आएगा रोटी सब्जी में। तो गाइस, अभी हम लोग खाना पीना खा के आए हैं। खाना तो मान लो गंदा ही था, पास्ता, लेकिन अब करना मुझे ऑफिस। आज का जितना ब्लॉग होना था हो गया, मेरे में इतनी ही हिम्मत थी। आज का ब्लॉग अपन यहीं एंड करते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बाय बाय, गुड नाइट।